मुझे मिले मेरे सब्सक्राइबर। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, सॉरी गुड नाइट। ये ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है रात से, जब हम डेरा ब्याह से रात को निकल गए मंडी की ओर। और यहाँ आके मुझे पता चला कि ये लोग मेरे सब्सक्राइबर हैं। ये जानकर मुझे बहुत खुशी हुई और मैंने पूछ ही लिया कि आप मेरे ब्लॉग में आओगे, तो उन्होंने झटपट से हाँ बोल दिया। जब कोई लोग आके बोलते हैं ना कि हमने आपको सब्सक्राइब किया है, तो बहुत खुशी होती है। 4 दिन बाद जब हमें फ़ोन मिले ना, तो हमारी हालत कुछ ऐसी हो गई थी। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पर वहाँ जाके मुझे बहुत सुकून मिला, मन बिल्कुल शांत हो गया। शायद मैं वहाँ गई ही इसलिए थी कि मुझे शांति चाहिए थी, खुद से, फ़ोन से, दुनिया से, हर चीज़ से। कभी कभी मुझे अपनी बातों को सुन के ऐसा लगता है कि मैं बहुत बड़ी ज्ञानी बाबा होनी चाहिए थी, या मुझे यही प्रोफेशन चुनना चाहिए। मैं बहुत ज़्यादा ज्ञान देती हूँ बिना मतलब का, चाहे मुझे पता हो चाहे नहीं। बीच में रुके थे हम एक सत्संग घर में, जहाँ हमने खाना खाया, चाय पी और निकल गए। ओके। रास्ते में मुझे बहुत नींद आ रही थी, पर मैं सो नहीं पा रही थी क्योंकि मुझे उतना था मंडी में, और मैं रास्ता देखते देखते जा रही थी कि कहाँ पहुँचे। सभी लोग बस में सो गए थे और मैं गूगल मैप के जरिए मंडी तक पहुँच गई। फिर मुझे लेने आए थे मेरे हस्बैंड, तो हम चल पड़े थे मंडी की ओर। बहुत दिन बाद मंडी आके बहुत अच्छा लगा। यहाँ की हवा ही बहुत अलग थी। अगर आपको ये व्लॉग थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें और सब्सक्राइब जरूर करना। तब तक खुश रहे, खुशियाँ बांटे। बाय।